पोपट म्याऊ इसलिए कह रही है पोपट म्याऊ पोपट म्याऊ। झगड़ा कर रहा है मेरे साथ झगड़ा कर रही है। तू मुसलमान कर तुमको जा पोपट कपड़ा धो दे। कर रिया है पोपट है पोपट है पोपट है पोपट है कपड़े धो दे हेलन तो कैसे कॉम में करा जो कॉम करा है कल जो वासन घसी थी ना तो वासन घसा बैठ गयो वासन घसाया પછી ચાચા મમ્મી બેડા સમરાયા